कई लोग कहते हैं गार्डनिंग में मेहनत करने से क्या फ़ायदा अगर हम डायरेक्ट मार्केट से सब्जियां खरीद सकते हैं। तो मैं यही कहूँगी कि मेहनत कभी वेस्ट नहीं जाती है। आप नेचर को एक चीज़ दोगे तो हमेशा वो आपको मल्टीप्लाई होकर ही वापस मिलेगी। भले गार्डनिंग में थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन इससे हमें जो रिटर्न मिलता है वो हमारी मेहनत के कई गुना ज़्यादा होता है। थोड़ी सी मेहनत करने से ही मुझे मेरे गार्डन से मार्केट में मिलने वाली सारी सब्जियां आसानी से मिल गई हैं, और जो सब्जियां मार्केट में इजीली अवेलेबल नहीं होती हैं उन्हें भी मैंने काफ़ी आसानी से घर पर उगा लिया है। और रही बात गार्डनिंग में आने वाले खर्चे की, तो उसे हम काफ़ी हद तक रिड्यूस कर सकते हैं। जैसे हम किचन